फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। आज हम आपको छोला टिक्का बनाना सिखाएंगे। तो हमें उसकी सामग्रियाँ देखनी है। सबसे पहले यहाँ पे हमने मटर ले लिया, इसे हमने रात में भिगो दिया था। और ये हमने आलू लिए हैं, हमें इस आलू को उबालना है। हमने यहाँ पे कुकर ले लिया, उसमें हमने आलू डाल दिए जो हमने छीले हुए थे, और मटर डालना है। और अब हम इसमें पानी डालेंगे। और अब हम इसमें डालने जा रहे हैं नमक, स्वाद अनुसार नमक। हमें इसमें ज़्यादा नमक नहीं डालना है, हमने नमक इसलिए डाला है ताकि ये अच्छी तरह पक। देखिए, हमने वो जो मटर और आलू डाले थे वो हमारे बनकर तैयार हो गए हैं। देखिए, और अब हम इसे निकाल लेंगे। अब हम हमारे इस उबले हुए छोले का ग्रेवी बनाने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम इनकी सामग्रियाँ देख लेते हैं, ग्रेवी और टिक्की की सारी सामग्रियाँ। ये देखिए, धनिया, प्याज, अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट, हल्दी, गरम मसाला, अमचूर, जीरा, नमक, टमाटो प्यूरी, बस। और चलिए अब देखते हैं। ये देखिए, अब हम इसमें ऑयल डालेंगे। ऑयल हमने डाल दिया है, वो ये गर्म हो चुका है। अब हम इसमें जीरा डालेंगे। जीरा हमने इसमें डाल दिया है। अब हम इसमें प्याज डालेंगे और हम इसे चलाएंगे। हमें प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक भूनना है। अब हम इसमें अदरक लहसुन मिर्च का पेस्ट डालेंगे और हम अब उसे भी अच्छी तरह पकाएंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब भी करें। अब हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, गरम मसाला और आमचूर। और अब हम इसमें लाल देगी मिर्च डालेंगे। और अब हम इसमें इसे मिक्स करके अब हम इसमें हमारी टमाटो प्यूरी डालेंगे। और अब हम इसे भी अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। हम इसमें थोड़ा ही नमक डालेंगे क्योंकि हमने अपने भिगोए हुए छोले में नमक डाले हैं, इसलिए हम इसमें थोड़ा ही नमक डालेंगे। जब तक हमारा तैयार होता है तब तक हम आलू की टिक्की बनाएंगे। जब तक ये हमारा तैयार हो रहा है तब तक हम आलू की टिक्की बनाएंगे। जब तक हम इसमें सामग्रियां डालेंगे तब तक हमारा वो पक जाएगा। अब हम इसमें हल्दी डालने जा रहे हैं, जीरा और नमक। नमक इसमें बहुत ही कम डालना है क्योंकि हमने अपने छोले में डाला था। और यहाँ पे धनिया। और अब हम इसे मिक्स करेंगे। अब हम इसमें हमारे बनाए हुए चिली फ्लेक्स डालेंगे। मसाले पक गए हैं, अब हम इसे थोड़ा और पकाएंगे। ये देखिए, इसका कितना सुंदर कलर आ गया है, कितना टेस्टी लग रहा है। और अब हमें थोड़ा सा इसे और पकाना है बस। ये हमारा मसाला पककर तैयार हो गया है। और अब हम इसमें हमारे छोले जो हमने उबाले थे वो डालेंगे। और अब हम इसे हल्का सा चला के फिर इसे पकने देंगे। ये देखिए, हमारा इसका कितना सुंदर कलर लग रहा है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, हमें कमेंट में जरूर बताएं कि आपको ये कैसा लगा। जब तक हमारे छोले बनकर तैयार हो रहे हैं तब तक हम अपनी टिक्की बना लेंगे। ये देखिए, हमने जो सारे सामान डाले थे उसको हम मिक्स कर रहे हैं। ये हमारे सब चीज बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम इसकी छोटी छोटी टिक्की बनाएंगे। हमें अपने हाथों पे ऑयल लगाकर तब इसे बनाना है ताकि ये जो है अच्छी तरह और चिकने बने। हमें इस तरह की टिक्की बनाना है। ये देखिए, आपको दिख रहा होगा, ये बहुत ही सुंदर दिख रहे हैं और पकेंगे तो और भी सुंदर दिखेंगे। इस तरह की हमें बहुत सी टिक्कियां बनानी है। ये देखिए, हमारी सारी टिक्की बनकर तैयार है। हमने तवे पर तेल को गरम कर लिया है। अब हम इसमें एक एक करके हमारी टिक्की रखेंगे। अब हम इस पे एक टिक्की इसी तरह हमने बहुत सी टिक्की इस पे रख देंगे। ये देखिए, हमारे सारे टिक्की इस पे रखा गया है, कितने सुंदर लग रहे हैं और टेस्टी भी लग रहे हैं। जब ये पक जाएंगे तो और भी टेस्टी लगेंगे। ये देखिए, हमारी टिक्की पक चुकी है। अब हम इसे पलटेंगे। देखिए, इतनी अच्छी इसकी कलर आ गए हैं। ये देखिए, इन सभी का कितना सुंदर कलर आ गया है, बहुत ही सुंदर। ये देखिए, कितना सुंदर लग रहा है, बहुत ही टेस्टी। और ये हमारा बनकर तैयार हो गया है। हमारे छोले बनकर तैयार है। अब हम इसमें हल्का सा करिएंडर लीव्स डालेंगे और अब हम इसे सर्व करेंगे। हमने इसमें हमारी टिक्की रख ली है और अब हम इसमें हमारी हरी चटनी डालेंगे। और अब हम इसमें हमारी बनाई हुई मीठी चटनी डालेंगे। इस मीठी चटनी की रेसिपी हमने आपको पहले ही यूट्यूब चैनल पे दे दिया है। और हमारा ये बनकर तैयार है। हमें इसके ऊपर हल्का सा करिएंडर लीव्स डालेंगे, थोड़ा सा प्याज, और ये हमारा बनकर तैयार है। बस हमें इसमें और क्या डालना है, काला नमक, जिससे ये बहुत ही अच्छा टेस्ट लाता है, जीरा वाला काला नमक। और ये हमारा बनकर तैयार है। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। और कमेंट में ये भी जरूर बताएं कि आपको ये कैसा लगा। धन्यवाद।